दोस्तों यहाँ पे एक गेम चल रहा होता है। इस गेम का रूल ये है कि जो आईफोन वाली रस्सी को काटेगा उसे आईफोन मिलेगा और जो पैसों वाली रस्सी को काटेगा उसे पैसे मिलेंगे। तो दोस्तों इस लड़के का नंबर आता है और रस्सी को काटता है और इसे ये मोबाइल मिल जाता है और ये मोबाइल लेकर चला जाता है। अब इस बच्चे का नंबर आता है और ये पैसों वाली रस्सी को काटता है और इसे पैसे मिलते हैं। अब दोस्तों इस लड़के का नंबर आता है और ये इसको करेला मिलता है और ये करेला लेकर चला जाता है। अब दोस्तों इस आदमी का नंबर आता है और ये मिर्ची वाली रस्सी को काटता है। अब दोस्तों इन दोनों की बारी, इनमें से कौन जीतेगा आईफोन, ये देखने से पहले चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। अब दोस्तों इस लड़की की बारी आती है और लड़की काटती है और इसको ये नींबू मिलता है। अब दोस्तों इस लड़के की बारी आती है और इसको मिलता है ये